हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, जैसे कि पिछले ब्लॉग में देखा यार, हेयर स्टाइल तो घना भुंडा लग रहा। भुंडा क्या लग रहा पता नहीं, कैसा लगेगा, थोड़े दिन बाद पता लगेगा। तो गाइस, फिलहाल का सीन ये है कि जैसे मैंने कल बताई थी कि कल एक रिलेटिव के यहाँ शादी में जाना, तो आज जाना है रिलेटिव के यहाँ शादी में। सुबह का टाइम हो चुका है। क्या टाइम हो गया जल्दी बता। 6:42 हो चुके हैं। अभी मैं जा रहा हूँ मेडिकल स्टोर, क्योंकि भैया को हो चुका है तगड़े वाला जुकाम। उनके लिए दवाई लेकर आनी है। फिर आने के बाद नहाऊंगा, मम्मी रेडी होने लग रही है, उसके बाद हम जाएंगे सीधा। और हाँ, हम कहाँ जा रहे हैं? हम जा रहे हैं बुलंदशहर के सिकंदराबाद में। अभी का सीन ये है कि एक बार मेडिकल स्टोर पर से जाकर आकर रेडी होकर तुरंत चलते हैं सीधा। जुकाम हो रहा तगड़े वाला, और दही सी रोटी कोल्ड की कोई। मेडिकल शॉप से दवाई भी ले ली है, चिड़िया बोल रही। तो भाई मेडिकल शॉप से दवाई भी ले ली है। अब बस सीधा घर जाकर नहा के चलते हैं फिर, क्योंकि यार जितने जल्दी जाऊंगे, आराम आराम से जाऊंगे ना, कम से कम 125 किलोमीटर का रास्ता है। तो मगर आराम आराम से जाए व्लॉग बनाते हुए तो गाना बेटर है। नहीं यार, 3-3.5 घंटे तो वैसे लग जा रहा हूँ। फिलहाल होता क्यों नहाता हूँ, फिलहाल नहाता हूँ, शोल्डर चढ़ा दूंगा, ये हल्लो जाने कान के बराबर। सो गाइज, नहाने के बाद ऑल सेट नहा लिया हूँ, शर्ट डाल ली, जीन्स डाल ली है। बस मैंने ऊपर से ये डाल लिया क्योंकि यार 125 किलोमीटर का रास्ता, तो रास्ते में धूल वूल पता नहीं क्या क्या चिपके विपके, तो मैं ऊपर से ये डाल लूँ और गाँव के बाहर उनके ये उतार दूंगा। फिर नीचे सेंटी शर्ट के ऊपर ये डाल लिया, जींस के ऊपर डाल लूंगा लोवर, उनके गाँव के बाहर उतार दूंगा। बस मम्मी नीचे तैयार होने लग रही, मैं रेडी हो गया, बस बाल बांधे हो रहे। उसके बाद चलते हैं सीधा राइड पे। बुरा सा लग रहा है गाइस, इतनी लंबी राइड है तो यार हेलमेट तो जायज़ होगा। कितना गंदा हो रहा है, साफ करना पड़ेगा, हेलमेट पहनना पड़ेगा यार। बस हेलमेट पहन रहा तो गोप्रो की याद आ रही। गोप्रो होता है, इस पर चिपक के राइड में कितना मजा आता है। पर लेकिन कोई आप कमेंट करके बताइए, किसी के पास 4-5 रुपये 400-500 रुपये का मिल जाए यार, बताइए यार प्लीज़ यार, बहुत ज़रूरत पड़ा है, क्योंकि मैं बाइक बहुत घुमाऊँ ना। चलो छोड़ो, हम तो इस्ती करेंगे, फ़ोन से ही देखियो आप। इंजॉय तो हाईवे बुलंदशहर, तो बस 5-7 मिनट का ब्रेक लिया है बाइक पे, मतलब थोड़ी देर आराम से भी कर लो, बाइक को भी आराम मिल जाएगा। और फिर उसके बाद बस चलते हैं सीधा।